ओ वाव, ये ओ नहीं नहीं नहीं, ये देखो दोस्तों कार तो उलट चुकी। ओ इसके टायर तो देखो अभी भी फुल स्पीड में घूम रहे हैं दोस्तों, ये देखो। ओ चलो चलो चलो, अबे हम इसे सीधा कर देते हैं। वाह चलो चलो, इसको उल्टा करके चलाते हैं। क्या ये चल पाती है? ओ वाह, ओ नहीं, इसने तो दीवार से एक से लगा लिया है दोस्तों, ये देखो। ओ ये देखो, ये तो दीवार पे चढ़ रही है। ओ वाह, क्या बात है दोस्तों। चलो चलो हम ढूंढते हैं। ओ यहाँ पर देखो दोस्तों, यहाँ पर कुछ दिखाई दिया आपको? ओ ये तो कार है। चलो चलो चलो, इसे निकालते हैं। ये देखो दोस्तों, हमें तो कार मिली है। वाह चलो इसे टेस्ट करते हैं, क्या ये चलती है? ओ वाह, ये तो बहुत स्मूथ है। वाह, ओ यहाँ पर देखो, यहाँ पर भी कुछ है ग्रीन कलर का। ओ वाह, चलो चलो इसे निकालते हैं। ओ नहीं नहीं नहीं, ये देखो दोस्तों, ये तो गिर गया। ओहो, ये तो ऑटो रिक्शा है। ये देखो दोस्तों, ये तो टूट चुका है। अब क्या करेंगे हम? नहीं नहीं नहीं, ये देखो इसका तो हॉर्न है दोस्तों। ये देखो, ये तो पूरा का पूरा टूट चुका है। ओ अब इसमें हॉर्न नहीं बजेगा।